खांसी जुकाम और सांस लेने में तकलीफ होने लगी, भाई मौसम बदलने लग रहा है, चौमासे से सर्दी की तरफ जा रहे हैं, तो इम्यूनिटी कमजोर होगी, उनके लिए 3-4 चीज बता रहा हूँ। इनमें मिलाकर आप 2 या 3 बार, लास्ट है आज कल और परसों 3 बार ले लो, बिल्कुल फिट हो जाओगे। कौन कौन सी चीज है? पहली चीज है सफेद मिर्च, आपने 8 से 10 लेनी है। दूसरी चीज है लौंग, 2 पीस लेने हैं मात्र आपने। छोटी इलायची 4 पीस आपने इसके लेने हैं। आखिरी चीज है आपकी सौंठ, अदरक। अदरक सूखा है तो सौंठ, और नहीं तो अपना गिला आप ले सको हो। एक आपने आधे इंच का टुकड़ा काट कर उबालना है 2 गिलास पानी में। तो वो गिलास आपका आधा रह जाए पानी, 2 गिलास आपने डाला था, आधा शेष रहने के बाद छान के, और सुबह खाली पेट पीना है, और एक बार रात्रि में सोते समय पीना है। पीने के बाद आपने 1 घंटे तक कोई भी चीज का सेवन नहीं करना, ना पानी पीना, ना कुछ। हरी